तो हेलो गाइज, राम राम सभी को, वेलकम बैक टू अवर न्यू वीडियो। तो आज की वीडियो कुछ बुलेट के ऊपर है। कम वीडियो देखी मैंने और बंदे बता रहे थे कि RX 100 का डीबी किलर लगा के आवाज़ बहुत कम हो जाती है। तो आज हमारे पास है बुलेट और साथ में है RX 100 का डीबी किलर। तो पहले आपको इसकी साउंड सुना देते हैं डीबी किलर के साथ कैसी आएगी। तो ये आप देख सकते हैं, ये है मेरे पास BS6 मॉडल। तो इसमें सिर्फ मैंने ये छोटा पंजाब लगाया है और बैंड पाइप तो देख सकते हैं वही है जो साथ में आती है। तो अभी आपको इसकी साउंड एक बार चेक करवा देते हैं। तो ये बहुत छोटी सी वीडियो होगी जिसमें हम आपको इसकी साउंड सुनाएंगे, जिससे आपको भी पता लग जाए कि ये लगाना वर्थ है या नहीं है। तो एयरफोन पहन लेना। अभी करते हैं इसको स्टार्ट। और इसकी साउंड अभी है डीबी किलर के साथ। तो ये साउंड आप सुन सकते हैं विद RX 100 डीबी किलर। लाउडनेस जहाँ तक मेरे को लग रहा है हुई है कम, 10-20% ही हुई है, इससे ज़्यादा तो नहीं हुई। थोड़ा रेस दे के देखते हैं। मतलब मेरे को इसमें पता क्या चेंज लगा है आवाज़ में, कि जैसे इसके बिना जो है आवाज़ बहुत गूंजती है, इसमें थोड़ी सी दब सी गई, नहीं होता जैसे थोड़ी कम हुई है। मतलब 100% में से मान सकते हैं कि 10 या 20% इसमें आवाज़ कम हुई है। और फटाफट इसको खोलते हैं, खाली इस चीज़ से खुल जाएगा। लगाने का प्रोसेस आपको देखना होगा तो उसके लिए कमेंट कर देना। तो गाइस अभी आपने सुनी थी साउंड और ये हम अब निकाल रहे हैं। ये दो क्या मतलब एक पेंच लगता है इसमें। और अरे ये देखो, ये रहा डीबी किलर, थोड़ा गर्म है अभी। तो ये डीबी किलर जो है इसमें था अभी तक। तो साउंड आपने देख ली थी तो ज़्यादा वीडियो को खींचेंगे नहीं। अब देखते हैं इसकी विदाउट डीबी किलर की साउंड, जो वैसे पता ही होगा, जिसने लगाया होगा वही देख रहा होगा इसको आवाज़ कम करने वाली वीडियो को। तो अब एक बार दिखा देते हैं विदाउट डीबी किलर। अब ये कंपेयर कर सकते हैं आप, साउंड लाउडनेस थोड़ी आ गई है। बाकी आप बताना कितने % लग रहा है आपको। पहले मैंने जैसे बताया कि मेरे को 20% जो है वो आवाज़ कम लगी इसकी। ये वाला तो भाई क्या ही बोलने, हवा देख सकते हैं इसकी यहाँ तक आ रही है। टकराव देख रहे हो तो ये है कुछ साउंड। बाकी थोड़ा रेस दे के देख लेते हैं। बाकी दोनों वीडियो में आगे पीछे करके जुड़ा के रख दूंगा और शॉर्ट भी डाल दूंगा, तो ये साउंड सुन सकते हैं आप। तो ये थी कुछ साउंड। अभी अगर और कुछ वीडियो आप देखना चाहते हैं और कुछ इसके बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर दें, फॉलो कर दें। जय श्री राम।